वीडियो को पूरा देखें और चैनल को सब्सक्राइब करें। खांसी, नजला, जुकाम। नजला जुकाम आजकल हर आदमी को लगा रहता है। आम डॉक्टर के पास जाकर यदि आप इन रोगों को इलाज करना भी चाहें तो मैं समझता हूँ यह केवल अपने धन को नष्ट करने वाली बात है, क्योंकि यह रोग बड़े ही विचित्र है। इनका इलाज देसी तरीका से ही सफल हो जाएगा। नजला जुकाम का साधारण और शीघ्र इलाज। तुलसी के पत्ते 10, सौंफ 1 चम्मच, नमक आधा चम्मच। इन सब चीजों को लेकर पानी में अच्छी तरह उबाल लें। फिर इनमें चाय पत्ती डालकर बारीक छलनी से छानकर दिन में 2 बार और सुबह उठकर पी लें। इससे नजला जुकाम और खांसी दूर हो जाएगा। दूसरा नुस्खा, मीठे अनार का छिलका 25 ग्राम, सेंधा नमक 4 ग्राम। इन दोनों को कूट पीस कर किसी शीशी में डालकर रखें और 1-1 चम्मच सुबह ताजा पानी के साथ लेने से खांसी, नजला, जुकाम दूर हो जाता है।